اور ان کے ساتھ عدنان محمود صاحب جو ہیلپنگ ہینڈ کے لیے کام کرتے ہیں. ہیلپنگ ہینڈ آرگنائزیشن سے آپ لوگ سب واقف ہیں. ہیلپنگ ہینڈ جو ہے وہ پاکستان کے لیے، نہ صرف پاکستان، مسلمان، نان مسلم سب کے لیے ایک NGO جو کام کرتی ہے. ہم لوگ کوشش یہ کریں کہ کسی ایک اس کو ریپرزینٹ نہ کریں. ابھی پکار فاؤنڈیشن اور اسلامک ریلیف ان کے بھی آپ کو اکاؤنٹ نمبر اور سب لوگوں کے دیں گے تاکہ اس کے مطابق ہم چلیں. لیکن سب سے پہلے میں عدنان محمود آپ سے شروع کروں گا. عدنان، ہیلپنگ ہینڈ اب تک کیا کیا ہے، کیا کر رہی ہے، کیا ارادے ہیں، کتنے پیسے چاہیے، کون سی چیزیں ہیں جن کی ضرورت ہے پاکستان میں؟ First of all, Assalamu alaikum everybody. Helping Hand نے ابھی تک جتنا بھی کام کیا ہے، کچھ orphans and widows support program پہ انہوں نے کام کیا ہے، emergency relief ہے، education، health care، یہ مطلب list goes on. ابھی ہیٹی کا جیسے زلزلہ آیا تھا اس میں ڈائریکٹر صاحب خود پہنچ گئے تھے ادھر، انہوں نے اپنے کیمپس وغیرہ لگائے تھے. اب تک جو انہوں نے کیا ہے، انہوں نے ایک بنایا ہے 100 shelters آف ولیج بنائی ہے، اس میں انہوں نے انکلوڈ کیا ایک مسجد بھی بنائی ہے. تو ابھی تک مطلب اٹس آن گوئنگ موومنٹ آل اوور دا ورلڈ. فار دس پرٹیکولر پرپز جو انہوں نے کیا ہے، ان کی 5 لوکیشن، انہوں نے 5 اپنے کیمپس لگائے، 4 سطح میں، نوشیرہ میں، سوات میں، بنیر میں، میاں والی میں. ابھی اس کی کیا مطلب ایکچولی لائک آئی مین ان کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہے وہ تو مطلب ہر ویب سائٹ پہ آپ کو اس کی لسٹ مل جائے گی. پانی، فریش پانی چاہیے، کھانے کی چیزیں چاہیے، پروٹین بارز چاہیے، دیر از اے لاٹ آف اسٹف. اور ابھی جو ہم لوگوں کا مین آبجیکٹیو یہ تھا کہ ہم لوگوں نے $2 million کا پروجیکشن تھی کہ ہم لوگ کسی طریقے سے اکٹھے کریں اپنے بردرز آل اوور دا ورلڈ، ایٹ لیسٹ لائک یو نو US میں. 10 دن پہلے آپ لوگ کہتے ہیں 1 ملین چاہیے، اب 2 ملین. آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ مطلب فلڈ جو ہے بالکل یہ کوئی ایک آرگنائزیشن جو ہے وہ بالکل یہ کام نہیں کر سکتی، یہ انڈرسٹینڈیبل ہے بالکل. اور مطلب اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی کہ مطلب ایک ہی آرگنائزیشن کا گول ہے $2 million تو 2 ملین ہی ہم نے اکٹھے کرنے ہیں. 3 ملین ہو سکتے ہیں، 1.5 ملین ہو سکتے ہیں، اٹ ڈزنٹ میٹر. کوئی اور آرگنائزیشن تھرڈ پارٹی آتی ہے وہ اکٹھے کرے. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اٹس اے بردرہڈ وچ کاؤنٹس. عدنان، ایک چھوٹا سا میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے کہ یہ آپ لوگ جو بھی چیز جمع کرتے ہیں اس کو کوآرڈینیٹ کیسے کرتے ہیں؟ مطلب یہ جو بھی اب آپ نے کہا کہ جی لوگوں کو پتہ ہے وہ لوگ لائیں، ایک تو چلو آپ نے کچھ بتا دیا، لوگوں نے پہنچا دیا آپ کو. پیسے کی حد تک تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ وہ بینک میں چلا گیا اور آپ مجھے نہیں پتا کہ کس کو آپ آگے جا کے دیتے ہیں اور ہاؤ یو میک شیور کہ وہ صحیح جگہ پہ جا رہا ہے. دس از ایکچولی میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ اس حادثے میں جو سب سے بڑا ایک سیٹ بیک آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جس کو لوگوں نے ایک نئی، ہر دفعہ ایک نیا لفظ ایجاد ہو جاتا ہے ڈکشنری میں کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جس کو ہم کہہ رہے ہیں، کہ لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا تمام چیزوں کے اوپر سے، گورنمنٹ سے بھی، انجمنس کے اوپر سے بھی. اس کی وجہ کیا ہوا کہ لاسٹ ٹائم جب ارتھ کویک آیا تھا تو لوگوں نے اتنا کچھ کیا تھا کہ ساری دنیا نے دیکھا تھا کہ اٹ واز این ایگزامپلری تھنگ. بٹ اس دفعہ لوگوں میں وہ جوش نہیں ہے. جس سے بھی لوگ بات کرتے ہیں وہ بڑے سلو ہیں اور ان کا رسپانس اتنا سلو ہے کہ جس سے اور ہماری ان لوگوں کی میزریز بڑھ رہی ہیں. آپ یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے کیسے آپ مطلب جو لوگ سن رہے ہیں آپ کو کہ وائی دے شوڈ کم اینڈ گیو اٹ ٹو یو گائز اینڈ ہاؤ کین یو میک شیور کہ جو ان کا پیسہ ہے وہ صحیح جگہ جا رہا ہے؟ تو یہ آپ کیسے، آپ کا یہ جو سسٹم ہے، ہاؤ ڈز اٹ ورک؟ دیٹس اے گریٹ پوائنٹ. جیسے پیسوں کی بات ہے، میں خود ڈونیٹ کرنا چاہ رہا تھا جب پہلے مجھے خود نہیں پتا تھا کہ گورنمنٹ کو تو آف کورس کہیں نہ کہیں ضائع ہو جائے گا، لیکن جو جہاں پہ آپ کی پروڈکٹس کی، چیزوں کی، کپڑوں کی باتیں آتی ہیں، ہم لوگوں کا ابھی ہم لوگوں نے جب سے سیلاب آیا تب سے لوگوں کو ہم نے ورڈ ٹو ماؤتھ بتانا شروع کر دیا کہ آپ لوگ ولا پارک مسجد IFS کے نام سے ہے ادھر اکٹھے کریں، ڈسپلین کی مسجد ادھر اکٹھے کریں، واکیگن کی مسجد ہے ادھر اکٹھے کریں. ابھی ہم لوگوں نے اس ویکینڈ سارا کلیکشن کرنا شروع کر دیا. کل ہم لوگ IFS پہ تھے، آلموسٹ 5 بجے سے لے کر ہم لوگ 12 بجے تک ادھر تھے کہ جتنے لوگوں نے آ کر IFS میں ٹرانسفر کیے ہیں کپڑے، ہم لوگ ادھر سے ٹرانسفر کر کے ویئر ہاؤس میں لے کے جا رہے ہیں. وینسڈے تک ہم لوگوں کا ٹارگیٹ ہے کہ ہم لوگ 1 کنٹینر شپ کر دیں. نہیں، اس میں ایک سیکنڈ علی، آپ ابھی بھی میرا پوائنٹ نہیں سمجھے، کیونکہ دیکھیں یہ ساری چیزیں لوگوں کو پتا ہے کہ مطلب کون لوگ کر رہے ہیں. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ وہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا، ہاؤ ڈز اٹ ورک؟ آپ کو جیسے آپ نے مسجد میں اعلان کیا، میں نے تو یہ جنرلی لوگوں کی پریکٹس یہ ہے اور دیکھا یہ گیا ہے کہ لوگ اپنے گھر کا گاربیج ڈمپ کر دیتے ہیں کہ اٹس اے ایزی وے ٹو ڈمپ یور گاربیج، کہ وہ لا کے آپ کے اگر کنٹینر کے اندر لوگوں نے اپنا سارے پرانے شرانے کپڑے
आपको पता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी एक सर्टन वॉल्यूम है, अगर आपने इसको एयर लिफ्ट करना है उसका एक तरीका कार है, वो कैन यू एक्सप्लेन के हमारे पास सबसे पहले हमारे पास मेरे ख्याल से एक कॉल है, लेकिन वो कॉल मेरे ख्याल से ड्रॉप हो गई है जी, सॉरी। अभी इशरत साहब हैं जो इधर शिकागो की कॉरेस्पॉन्डेंस तैयार करते हैं, सारा उन्होंने संभाला हुआ, वो जा रहे हैं कल पाकिस्तान, उनका फैमिली मैटर है, लेकिन एट द सेम टाइम ही हैज़ आई मीन उनका एक ये भी आइडिया है कि जाकर वहाँ को, क्योंकि मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मुझे कुछ ज़्यादा पता नहीं है कि मतलब नहीं आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मतलब जो लोग आपके पास, जो आपने कहा मस्जिदों में लोग जमा कर रहे हैं, उनको ट्रस्ट कैसे, मसलन अगर मैं आपका व्यूअर हूँ और मैंने देखा और मुझे हुआ कि यार मैं कुछ दे दूं, आपने कहा कपड़े दे दो, ये दे दो, सामान लाके मैंने आपके ट्रक में डंप कर दिया, आप क्या करेंगे उसका? कई लोगों ने हेल्पिंग हैंड का नाम नहीं सुना, लेकिन वो हेल्पिंग हैंड जो है इकना के साथ उनका रिलेशन है, इकना इज वर्ल्ड वाइड नोन, ट्रस्ट की जैसे आपने बात की है, तो मतलब नहीं, लेकिन अदनान यहाँ पर सवाल ये था कि ये जो चीजें जा रही हैं किस तरह जा रही हैं, क्योंकि मैंने जो हमारे जो सुनने में आ रहा है वो PIA और जो इत्तेहाद एयरवेज है यहाँ से वो जो वॉलंटियरली वो चीजें सारी लेके जा रहे हैं, और लेकिन उससे ज्यादा पहले जरूरी मेरे ख्याल से, मैं अदनान हसन आपके पास आऊंगा, दोनों अदनान महमूद अदनान हसन, अदनान मैं आप रहूंगा कि चीजें कौन सी चीजें जो बहुत ज्यादा जरूरी है, जो जिस तरह भी इन्होंने भी एक साथ बात की कि हम लोगों ने जब जल्जले में भी जब हमने देखा लोगों ने बहुत ज्यादा डोनेट किया और बड़ा दिल खोल के किया, उसमें कैन फूड भी बहुत ज्यादा थे जो कि बाद में जाया हो गए, तो ये मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा जरूरी है अगर लोगों को बताया जाए कि कौन सी एग्जैक्टली चीजें जिनकी हमें वहां पर जरूरत है। ठीक है, शुक्रिया अली। सबसे पहले तो मैं ये पूरे जो अभी हालात हैं थोड़ा सा उसका जरा थोड़ी सी पिक्चर खींच दूं कि एक्चुअली सिचुएशन हो क्या रही है। वहाँ पे काफ़ी रिलीफ अटेम्प्ट्स चल रहे हैं, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है जैसे हेल्पिंग हैंड काम कर रही है, यहाँ पे यूनिसेफ है, रेड क्रॉस है, वो लोग भी काम कर रहे हैं, इस्लामिक रिलीफ है वो भी काम कर रहे हैं, बहुत सारी लोकल ऑर्गेनाइजेशन है काम कर रही हैं। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वहाँ पे वो है फूड और बेसिक नेसेसिटीज़ की। ठीक है, आप लोग जो है पैसा दे रहे हैं, लेकिन उसको किस तरह से वो क्विकली ट्रांसलेट होगी इन चीज़ों में, यानी लोगों के पास इस वक्त सबसे बड़ा मसला है खाने का, लोगों के पास खाने के लिए नहीं है। इस वक्त 2 करोड़ अवाम जो है वो डिस्प्लेस्ड हैं, और 2 करोड़ अवाम को अगर 2 वक्त का खाना देना है तो आप सोचें 4 करोड़ खाना जो है आपको किसी ना किसी तरह से प्रोड्यूस करना है। हो ये रहा है कि लोकल मार्केट में वहां पे चूंकि सैलाब आया हुआ है और ज्यादातर प्रिपेयर्ड फूड जो है वो इतनी मिकदार में अवेलेबल है नहीं, तो अगर आप ये लोकल मार्केट से वहां पे खरीदेंगे तो वहां पे चीजों का दाम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। तो करना ये है कि सिर्फ आप पाकिस्तान में ये चीज नहीं कर सकते, अगर पैसा वहां चला जाता है तो वहां पे तो आप लोकली खरीदेंगे। तो ये भी एक प्रॉब्लम है जिसमें तमाम लोगों को इसको नजर में रखना है। इसलिए जो रिलीफ अटेम्प्ट्स हो रहे हैं वो बेहतर ये है कि एक्सटर्नल पूरी दुनिया से ये चीजें आए। तो जो मैं PIA को बड़ा कमेंडेबल है जो उन्होंने ये एक्शन लिया है कि उन्होंने अपने तमाम जो उनकी जो स्पॉट्स हैं जहां पे PIA जाती है वहां पे उन्होंने रिलीफ बॉक्सेस बनाए हैं, 4x4 के बॉक्सेस, 4x4 के उन्होंने बॉक्सेस 16x16 के हैं, जो कि बहुत ही इतने एडिक्वेट साइज है कि आप उसमें जो है मिनरल वाटर्स जो कि बहुत जरूरी है, साफ पानी, उसके साथ बेसिक चीजें जिस तरह खाने पीने के आइटम, पोटैटो चिप्स हो गई, हाई शुगर लाइक कैंडीज, चॉकलेट्स, इस तरह की चीजें हो गई, कुछ सोप हो गया, और आपके नैपकिन हो गए, डिस्पोजेबल ग्लासेस, इस तरह जो लोगों को जरूरी चाहिए वहां पे। कपड़े वगैरह जो हैं वो भी चाहिए लोगों को, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी इस वक्त खाने पीने की चीजें, इसलिए कि लोग जिस तरह अली कह रहे थे कि उनके पास कुछ है नहीं खाने के लिए। और मेरे पास अभी यूनिसेफ की बहुत ही एक अर्जेंट ईमेल आई थी, उसमें ये कहा था कि पीपल आर डाइंग, दे आर लिटरली ईटिंग प्लांट्स एंड दोज ग्रासेस, उनको कुछ मिल नहीं रहा है इस वक्त खाने के लिए, और उसमें भी इस तरह की जो चीजें जो वो खा रहे हैं जो कि दे आर ऑलरेडी नॉट प्योर, तो उससे जो है डिजीजेस फैल रही हैं। बहुत सॉरी टू कट यू, हमारे पास एक कॉलर है, हमारे पास डॉक्टर असद साहब हमारे साथ लाइन पर हैं। डॉक्टर असद साहब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो कोऑर्डिनेटर हैं अमेरिका के, और जो इमरान खान फाउंडेशन है उसके भी ये मेंबर हैं, ये लोग भी इकट्ठे पैसे कर रहे हैं पुकार फाउंडेशन के लिए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी सर यहाँ पर हमारा सवाल, हम लोग बात कर रहे थे कि जो डोनेशन बहुत से लोग देना चाहते हैं, लेकिन एक ट्रस्टेबिलिटी का बहुत ज्यादा मैटर है कि ट्रस्ट जो है वो एक जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं और खासतौर पर गवर्नमेंट जो है वो तो अपना खो चुकी है। तो सबसे पहले तो ये कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको दिया जा सके, और दूसरा ये सवाल है कि कौन सी जैसी चीजें हैं जिनकी जरूरत है ताकि वो चीजें जो है वहां पर पहुंचाई जा सके। ये आप तो मुझे शायद कहने की जरूरत नहीं है। ये इमरान खान ने मीर खलील रहमान के साथ जो फाउंडेशन के साथ जो एफर्ट की पुकार की, वो बेसिकली के बड़ा
जल्दी हमें पता चल गया कि गवर्नमेंट न सिर्फ इनएडिक्वेट है लेकिन एक लैक ऑफ ट्रस्ट है उनके ऊपर, और जो इतनी स्लो बाहर से डोनेशन आ रही थी और अपने मुल्क के अंदर से, और लोग अपने हाथों से खुद काम कर रहे थे क्योंकि वो गवर्नमेंट को ट्रस्ट नहीं करते थे। तो ये एक उसके रिएक्शन में ये जो फ्लड रिलीफ की एक कैंपेन चली है पुकार की, तो उसकी चली है। लेकिन हमारा मेन गोल स्टिल रिमेन कि हम सारे लोगों के साथ, सारी एजेंसी हो गए, एजी हो गए, बाहर मुल्कों की हैं, रेड क्रेसेंट हैं, पाकिस्तान में और बड़ी एजेंसीज हैं, डॉक्टरों की एजेंसीज हैं जो काम कर रही हैं, हम सबके साथ काम करना चाहते हैं। यहाँ वी डोंट वांट टू जिसको आप कहते हैं ना कि पोलराइज नहीं करने के लिए आए, हम ये देखने के लिए आए हैं कि क्या हम कर सकते हैं और क्या हम बेहतर एफर्ट्स कर सकते हैं। एक तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आपने एक दूसरी बात ये की कि क्या चीज़ों की चाहिए, ये भी एक गवर्नमेंट का काम होता है कि वो प्राइवेटाइज करे इमीडिएट रिलीफ एफर्ट्स। सर गवर्नमेंट में तो सर हम नहीं पढ़ सकते, गवर्नमेंट इससे ज्यादा इनकॉम्पिटेंट करप्ट गवर्नमेंट तो मेरे ख्याल से शायद कभी नसीब ना हुई हो पाकिस्तान को। लेकिन गवर्नमेंट को हम छोड़ें, हम लोग इसीलिए बात करें कि हम लोग आम आवाम क्या कर सकते हैं। जिस तरह की आपकी ऑर्गेनाइजेशन है हेल्पिंग हैंड के मेरे साथ बैठे हुए इस्लामिक रिलीफ वालों से हमने बात की है, तो हमें जो सबसे ज्यादा जो रिस्पॉन्स लोगों का आ रहा है वो ये आ रहा है कि कौन सी चीजें हैं एग्जैक्टली कौन सी चीजें हैं जिनकी हमें जरूरत है वहां पर। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात, मैं तो खुद डॉक्टर हूँ जी सर, मुझे पता है कि क्योंकि मैंने के रिलीफ में खुद भी काम किया हुआ है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज उस वक्त आपके लिए होती है क्लीन वाटर, साफ पानी, क्योंकि उसी से 90% डिजीजेज उसी से फैलती हैं। जब बच्चों और बड़ों को बूढ़ों को हाथ धोते वक्त पानी ना मिले, उससे आप सोचे डिहाइड्रेशन होती है, और डिहाइड्रेशन के साथ साथ अगर आपको डायरिया भी हो गया तो डेथ भी आ जाती है, बहुत जल्दी मौत वाक़या होती है, खासतौर पर बच्चों में और बूढ़ों में। जो प्रेगनेंट औरतें होती हैं या औरतें जो बच्चों को दूध पिला रही होती हैं, सडनली वो दूध भी नहीं दे सकती अगर वो खुद डिहाइड्रेट हो जाए। तो पानी सबसे इम्पोर्टेंट है, साफ पानी की सहूलत बड़ी इम्पोर्टेंट है, तो ये एक होनी चाहिए। दूसरा जरूरी बात है कि आप हाई कैलोरिक फूड लोगों को प्रोवाइड करें जो सर वो एक मिनट, मैं पानी से मुझे सिर्फ एक बात सॉरी मैंने ऐड करनी थी, आपकी बात काट रहा हूँ कि वहां पर वाटर प्योरिफिकेशन जो टैबलेट्स हैं जो जिसके बारे में कहा जा रहा है क्योंकि वो ज्यादा कंपैक्टेबल है भेजने के लिए बनिस्बत के पानी, मतलब जो भी लोग कलेक्ट करते हैं या मतलब सारा इकट्ठा करते हैं तो उससे ज्यादा बेहतर आप समझते हैं कि ये जो वाटर प्योरिफिकेशन टैबलेट्स होती हैं वो ज्यादा बेहतर है। हाँ, वाटर प्योरिफिकेशन टैबलेट्स बहुत अच्छी चीज है। मैं खुद अपने जमाने में हाइकिंग बड़ी करता था और हम पहाड़ों में, पाकिस्तान के पहाड़ों में जाते थे। वाटर प्योरिफिकेशन टैबलेट्स बड़ी इजी टू कैरी होती है। उसमें सिर्फ एक बात है कि हमारे गरीब लोगों को एजुकेशन के साथ चाहिए कि हाउ टू यूज इट। उसका एक तरीका होता है, उसका एक टाइम होता है कि आप उसको पानी में प्योरिफिकेशन टैबलेट डालते हैं और यू हैव टू वेट सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम, जो आमतौर पर उस पर लिखा होता है कि कितने टाइम आपने वेट करना, उसके बाद आप वो पानी पी सकते हैं। तो वो अगर आप वाटर प्योरिफिकेशन टैबलेट ले जाएंगे तो ये याद रखें कि आपने सिर्फ उनको देनी नहीं है, उनको फिर एजुकेट भी करना है। क्या वो आप कर सकते हैं, क्या आपके पास वो टीमें हैं जो ये कर सकती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें होती है। जी सर, मैं डॉक्टर साहब मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करना चाहूंगा यहाँ पे। ये जो पूरा सिस्टम वर्कआउट होना है कि बाहर से, यानी कि चाहे अमेरिका हो या पाकिस्तान से बाहर कहीं से भी लोग जो लोग आपके साथ कोऑर्डिनेट करना चाह रहे हैं, तो ये आपका जो पूरा सर्कल है ये हाउ डज इट वर्क? यानी कि यहाँ पर मैं मिसाल तौर पे या कोई भी आम शहरी जिसको बहुत ज्यादा अवेयरनेस नहीं है वो अगर हेल्प करना चाहता है तो आप उसे क्या सजेस्ट करेंगे? क्योंकि हमने बहुत सुना है कि 4x4 के बॉक्स हैं, ये अब बॉक्स कहाँ से, बॉक्सेस कहाँ से लिए जाएं, क्या खुद प्रोक्योर करने होंगे, और फिर उसके अंदर क्या क्या चीजें डालनी है उसमें, ज़ाहिर जैसे आपने कहा पानी है और चॉकलेट्स हैं, इस तरह की चीजें, फिर व्हाट हैपन